एवरीवन, मैं हूँ डाइटिशियन अंजलि और आज मैं आप सभी के पास एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और कॉमन टॉपिक को लेकर आई हूँ। विंटर का टाइम आ चुका है और हम सभी के बच्चों को कोल्ड एंड कफ जैसी सिचुएशन कंटिन्यू बनी रहती है। कुछ बच्चों के साथ तो ऐसा भी होता है कि 10 to 15 डेज में उनको बार बार कफ एंड कोल्ड हो जाता है। तो ऐसे टाइम पे पेरेंट्स बहुत ज्यादा वॉरिड हो जाते हैं क्योंकि वो भी नहीं चाहते कि हर बार अपने बच्चों को एंटीबायोटिक्स या फिर कुछ मेडिसिन देना पड़े। एक टाइम पे बहुत जरूरी हो जाता है कि उनको मेडिसिन देना है। अगर स्टार्टिंग में कंटिन्यू उनको कफ एंड कोल्ड के साथ फीवर आ रहा है, कंटिन्यू हम उसको 1 वीक से ज्यादा नहीं दे सकते। तो आज कुछ ऐसी ट्रिक मैं आप सभी के पास लेकर आई हूँ। अगर आप 1 वीक भी अपने बच्चों को देते हैं तो कफ एंड कोल्ड जड़ से भी खत्म हो जाएगा, इवन उनको बार बार होगा भी नहीं। जायफल को आयुर्वेदा में कोल्ड एंड कफ के लिए बहुत सालों से यूज करते आ रहे हैं। वो बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव है। आज मैं अपने इस वीडियो में जायफल के बेनिफिट्स, इवन उसको किस तरीके से आपको अपने बच्चों को देना है और उसको देने का सही टाइम क्या है, ये सब मैं बताऊंगी। मेरा वीडियो एंड तक जरूर देखना। जायफल में एक्सपेक्टोरेंट प्रॉपर्टीज होती हैं जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट से म्यूकस को लूज करके वो बाहर कर देता है। इट मींस जो कफ रहता है, जो थिक कफ आपके लंग्स में कलेक्ट हो जाता है, वो उसको लूज करके किसी ना किसी तरीके से या तो टूल्स के थ्रू भी वो उसको बाहर कर देता है। जायफल में एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज होती हैं। ड्यूरिंग कफ एंड कोल्ड के टाइम पे हमारे थ्रोट में एक डिस्कम्फर्ट वाली सिचुएशन आता है। ऐसे टाइम पे जायफल एक सूदिंग जैसा इफेक्ट आपके थ्रोट में देता है, जिसकी वजह से बच्चों को डिस्कम्फर्ट नहीं होता है और वो जल्दी रिकवर भी हो जाता है। जायफल में एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज होती हैं जो बैक्टीरिया और वायरस की वजह से कफ एंड कोल्ड हो जाता है, वो ऐसे बैक्टीरिया और वायरस से फाइट करता है। इवन उसके इन्फेक्शन को भी रिड्यूस कर देता है। इवन ज्यादा क्रिटिकल कंडीशन में वो उसको जाने भी नहीं देता है। बूस्ट इम्यूनिटी। जायफल में एंटीऑक्सीडेंट, विटामिन एंड मिनरल्स होते हैं जो बच्चे की इम्यूनिटी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करते हैं। इवन उनको वायरस और बैक्टीरिया से फाइट करने की एनर्जी भी देते हैं। जायफल को बच्चों के लिए ट्रेडिशनल मेडिसिन की तरह पे यूज करते आए हैं। ये बच्चों की बॉडी को हीट देता है और कफ एंड कोल्ड के टाइम पे ये बच्चों को कंफर्ट सेंसेशन देता है, जिसकी वजह से उनको नींद भी अच्छी आती है। इवन वो उनकी बॉडी रिलैक्स भी रहती है और कफ एंड कोल्ड ज्यादा बढ़ नहीं पाता है। गुड फॉर डाइजेशन। कोल्ड एंड कफ के टाइम पे क्या होता है, बेसिकली हमारा भी पानी का इंटेक कम हो जाता है। सेम बच्चों के साथ भी होता है। वैसे भी वो बहुत ज्यादा पानी पीते नहीं है और कफ एंड कोल्ड के टाइम पे तो उनका पानी का इंटेक और ज्यादा कम हो जाता है, जिसकी वजह से उनको इनडाइजेशन हो जाता है, कॉन्स्टिपेशन जैसी सिचुएशन होने लगती है। लेकिन अगर आप जायफल ड्यूरिंग कोल्ड एंड कफ के टाइम पे अगर देते हैं तो उनका डाइजेशन भी अच्छा रहता है। इवन उनको कॉन्स्टिपेशन नहीं होता है और उनका जो म्यूकस है वो स्टूल्स की साथ में भी बाहर आ जाता है। गुड फॉर स्लीप। कफ एंड कोल्ड के टाइम पे सबसे ज्यादा मेन होता है कि नींद नहीं आती है। कहते भी है कि अगर बच्चों की तबीयत ठीक नहीं है और वो उस टाइम पे जितना सोएंगे उतना रिकवर करेगा, तो जायफल एक कंफर्ट सेंसेशन देता है, जिसकी वजह से उनको नींद भी अच्छी आती है और वो रिकवर भी बहुत फास्ट करते हैं। तो ये थे जायफल के बेनिफिट्स। अगर आप अपने बच्चों को देते हैं ड्यूरिंग कोल्ड एंड कफ के टाइम पे तो उनसे क्या क्या उनको फायदे होते हैं। अब मैं आपको बताती हूँ कि एक्चुअल में उसको देना किस तरीके से है और उसको देने का सही टाइम क्या है। इसको प्रिपेयर करना बहुत ही ज्यादा इजी है। मैं बेसिकली मिल्क के साथ देती हूँ। आप चाहे तो हनी के साथ या तो फिर ल्यूक वार्म वाटर के साथ भी इसको दे सकते हैं। ये जायफल है, मैं डेली इसको इस स्टोन के साथ ग्राइंड करती हूँ, तो ये इस तरीके से हो गया है। मैं थोड़ी सी मिल्क के साथ इसको प्रॉपर अच्छे तरीके से थिक पेस्ट होने तक ग्राइंड करूंगी। आप बच्चों के टेस्ट के अकॉर्डिंग हनी या तो फिर वाटर ले सकते हैं। अगर उनको टेस्ट अच्छा नहीं लगता तो आप थोड़ा सा हनी यूज कर सकते हैं। थिक पेस्ट आने तक मैं इसको प्रॉपर इसी तरीके से ग्राइंड करती रहूंगी। 6 मंथ से कम एज के बच्चों को ये नहीं देना है। ये मुलेठी है, ये भी कफ एंड कोल्ड में बच्चों को देते हैं। इससे उनका म्यूकस मेल्ट हो जाता है, इजीली निकल जाता है। मेरी बेटी को इसका टेस्ट अच्छा लगता है, इसलिए मैं हनी नहीं देती, इसके साथ ग्राइंड करके देती हूँ। इसमें एक स्वीट टेस्ट आता है जो मेरी डॉटर को अच्छा लगता है। इस तरीके से इसका थिक पेस्ट आ गया है। आप अच्छे से हैंड वॉश करके उस स्टोन में से स्पून में निकाल सकते हैं। अब मैं प्रॉपर इसको मिक्स करूंगी और फिर अपनी डॉटर को दूंगी।
मेरी डॉटर 7 इयर्स की है तो मैं उसको इतनी क्वांटिटी दे रही हूँ। आप अपने बच्चों के एज के अकॉर्डिंग क्वांटिटी सेट कर सकते हैं। इसको देने का बेस्ट टाइम है नाइट में, क्योंकि इसको देने के बाद पानी नहीं देना चाहिए, इसलिए मैं अपनी डॉटर को सोते टाइम देती हूँ। बट अगर आपको लगता है कि बच्चों को कफ एंड कोल्ड कंटिन्यू 10 to 15 डेज से बना है और इसके साथ में उनको फीवर आ रहा है, तो डॉक्टर से कंसल्ट जरूर कीजिए। पहले आप डॉक्टर से कंसल्ट कर लीजिए, प्रॉपर उनका मेडिसिन करवा लीजिए, उसके बाद भी आप और मेडिसिन के साथ भी आप जायफल को दे सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। आई होप मेरा आज का वीडियो आप सभी को बहुत अच्छा लगा होगा। मैं खुद अपनी बेटी के कफ एंड कोल्ड से काफी टाइम से परेशान हूँ, तो मैंने सोचा चलिए मैं कुछ ऐसी रेमेडी है जो मैं अपनी बेटी के साथ भी कर रही हूँ, बेटी को दे रही हूँ, इवन मैंने अपने वीडियो में दिखाया भी हुआ है। आप भी बहुत रिलैक्स होकर इस रेमेडी को ट्राई कर सकते हैं। ये ट्रेडिशनल से यूज किया जा रहा है और इसके बहुत ज्यादा हेल्थ बेनिफिट्स भी है। मेरा वीडियो आप सभी को कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। फिर मैं आप सभी के साथ इसी तरीके से एक हेल्थी टिप के साथ मिलूंगी। Till then, stay healthy, stay happy, stay fit. Bye for now.